फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन मात्र 5,000 रुपए से लेके 7,000 तक की। क्या बात कर रहे हो। सेकंड हैंड रीफर्बिश मशीन है, फ्री एसेसरीज है इसके साथ में, इनलेट पाइप, आउटलेट पाइप, एडॉप्टर, इंस्टॉलेशन सब फ्री है, डिलीवरी भी फ्री है इसके अंदर। ब्रांड कौन कौन से ब्रांड हैं? सारे सैमसंग, वर्लपूल, एलजी, आईएबी, ओनिडा, हायर, सारे ब्रांडेड मशीनें मिलेगी आपको। क्वांटिटी देख सकते हो इसके अंदर, लिमिटेड स्टॉक है खाली, फर्स्ट कम फर्स्ट गेट। क्या बात है भैया, आना क्या है बता दो एक बार। ढिंगना इलेक्ट्रॉनिक कंपनी, पुलबंगश पैलेस सिनेमा के बिल्कुल सामने, दिल्ली। बिल्कुल मेट्रो से वॉक इन डिस्टेंस पड़ता है, वॉक इन ऑल डिस्टेंस ओवर मेट्रो दिल्ली है, एनसीआर आपको डिलीवरी मिल जाती है इस पूरा तरीके दिल्ली से। एनसीआर डिलीवरी फ्री है। बाकी स्टेट्स के लिए भी माफी चाहता हूँ, बट जल्दी वहां पे भी स्टार्ट करूंगा मैं। बिल्कुल, तो फटाफट से कॉल करो और ऑफर को ग्रैब करो।